Hello dear students, today we talked about linked list. So what exactly linked list is? Linked list is collection of nodes connected via pointer, or link is called as linked list. Okay, so actually the main concept of linked list, that is node. Okay, so what exactly the node here? Okay, so node is what? It is having two parts. One is data part and second one is address of next node. Okay, so this is the structure of node here. Okay, it is having, no doubt we are talking about the singly linked list. So we are actually focusing on SLL here, that is singly linked list. So singly linked list having two parts, one is data part and second one is address of next node. Okay, so actually we have to make this type of list, that is, this is the actually collection of nodes. Okay, so first box is connected with second, second with connected third, third connected with fourth. Okay, this is a combination of all the nodes is called as linked list. Okay, and here this no doubt the first part is data part and second one is address of next node, means it holds the address of next node. Means, for example, the first node is 1000 location and the second node, let's say we are talking here, this suppose 2000 location. So here the first part is data part, let's say here 10 value is stored. So the address of next node, that is 2000, store in this block. So we can easily track that where the next node is stored into the memory, means the second node is stored into the 2000 location. So this is the concept actually of linked list, is we are allocating memory dynamically of each and every node, but we are going to make a link where the next node is stored into the memory. Okay, so that's why we have to use linked list. And the major advantage of linked list is it is a dynamic memory allocation. Okay, dynamic means we can add number of nodes, rather hundreds of nodes we can add at a runtime. Okay, so this is the syntax of linked list. In C++, we are basically focused on C++ first. Okay, so C++, we have to represent the structure of node. So in that, we have to write the name of the class here, that is node, and the class keyword is required. In that, there are two fields in node, that is data part and address of next node. So data part is integer, that's why it's an integer data. And the pointer means the next, or we can say next is a pointer type of variable. So that's why the next variable we are using, the star operator is used for pointer indication. And here, very important part, the name of the class is given. Okay, and means how the size of that next is the class type, that we need to concentrate. Okay, so the same representation of C++ in C language. Here C, instead of class we are using struct keyword. Okay, and this is what name of the structure, because actually we have to represent the structure of node. So basically uska structure kaise banayega? So initially it is what, integer data, means data part is given, and the next pointer having the size is struct node star. Basically, why the struct node star data type of that pointer? Because the next, this next pointer holds the whole node. Okay, so no doubt jo node ka data type hai wahi pointer ka hona chahiye. This is the basic concept of pointer. That's why the data type of that pointer is struct node star in C language. And instead of this, in C++ we have to give the data type of class. Okay, so this is a representation of C and C++ of linked list. Okay, so now we focus on how to allocate the memory dynamically in C and C++ language. Okay, now basically we focused on this part, that is the struct node, create node function we'll have to focus. Okay, so create node function plays main role here. Okay, so we have to create the node. नोड क्रिएट करना है मतलब हमें क्या करना है, ये बॉक्स बनाना है. ओके, बॉक्स बनाना है मतलब उसमें क्या होगा, फर्स्ट वन इज डेटा पार्ट एंड नेक्स्ट वन इज एड्रेस ऑफ नेक्स्ट नोड. फाइन, सो हियर जस्ट कॉन्सेंट्रेट हियर. सो इन सी लैंग्वेज वी आर टॉकिंग अबाउट, सो क्रिएट नोड, क्रिएट नोड फंक्शन रिटर्न्स वैल्यू, दैट्स व्हाई द डेटा टाइप ऑफ द स्ट्रक्चर इज स्ट्रक्ट नोड स्टार फंक्शन, एंड वी आर पासिंग वन पैरामीटर, दैट इज स्ट्रक्ट नोड स्टार हियर. ओके, सो नाउ, ओके, सो मेजर रोल प्लेड in
C++ language of malloc function. Malloc function allocates the memory dynamically, means run time हम node को create कर सकते हैं. ओके, इसका basic syntax जो है वो है malloc, the instead of function we have to write void. ओके, because it return nothing, the void malloc, the size of operator, and we have to be how much size we have to allocate here. Okay, so similarly here we can concentrate. So malloc function is given. Okay, so malloc function, malloc keyword is required. How much size we have to allocate that node, so size of keyword is important. Then kitni size, jitni structure ki size hai, means in that node integer data we are going to store, means 2 bytes for integer and 2 bytes for memory allocation, that pointer. So total 4 bytes we are going to store. That's why here the memory allocation size of struct node, matlab kitne byte ka node banega, 4 bytes ka. Okay, so we have to allocate that memory to particular variable. No doubt struct node size, jitni structure ki size hai utni us variable ki size honi chahiye. Matlab hum memory allocate karke kisme store kar rahe hain, new node naam ke variable mein. मतलब ऑलवेज जो मेमोरी एलोकेट होगी वो न्यू नोड नाम के वेरिएबल में होगी, और उसका भी टाइप क्या होना चाहिए, जो स्ट्रक्चर का टाइप है. दैट्स व्हाई इट इज स्ट्रक नोड स्टार. ओके, सो अगेन आई एम रिवाइजिंग, द मैलॉक फंक्शन इज यूज टू एलोकेट द मेमोरी डायनामिकली. देन द साइज ऑफ कीवर्ड इज कितनी साइज एलोकेट करनी है, जितनी स्ट्रक्चर की साइज है इसको एलोकेट कर रहे हैं हम लोग न्यू नोड नाम के वेरिएबल में. ऑलवेज वी आर एलोकेटिंग मेमोरी एट द रन टाइम in new node variable, and the data type of that variable and the structure should be same. Why? Because utni size ka node hame banana hai. Actually the malloc returns void, but why we are doing this? Okay, this is very important, because hum kya kar rahe hai, memory allocate karke us value mein store kar rahe hai. Isiliye us variable ka hame kya karna padega, means malloc function ka we have to do the type casting here. It's very important concept. Means hum kya kar rahe hai, void ko type cast kar rahe hai, uska usko convert kar rahe hai struct node star. Okay, so this is syntax in C++, that is struct node star new node name of the variable equal to struct node star malloc size of struct node. This is syntax in C language for allocating memory dynamically. Okay, so now, so according to that we have created this box only. ओके, अभी ये बॉक्स हमने बनाया है, खाली बॉक्स है, उसमें कुछ वैल्यू नहीं है. सो वी हैव टू एंटर द डेटा हियर, दैट्स व्हाई वी आर प्रिंटिंग एंटर द डेटा एंड स्कैन दैट डेटा. फॉर स्कैनिंग पर्पस रिमेंबर दैट द नोड इज हैविंग टू पार्ट्स, डेटा पार्ट एंड एड्रेस ऑफ नेक्स्ट नोड. सो वी आर कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन डेटा पार्ट ओनली, दैट्स व्हाई वी आर एक्सेसिंग दैट डेटा न्यू नोड ऑफ दिस ऑपरेटर वी आर यूजिंग फॉर current accessing of data. Because if I want to access the address, we have to write the next here. Okay, but I want data part, that's why new node of data. So yahan pe hum scan karenge data value. Then no doubt first node ka next kya hota hai, null, because wahan pe aage node ab tak create nahi kiya hai. Okay, so initially we have created only single node, that's why the new node of next should be null. So yes, line ka कोडिंग है, न्यू नोड ऑफ दिस ऑपरेटर दिस पॉइंटर नेक्स्ट इक्वल टू नल. ओके, एंड दिस क्रिएशन इज ओवर बिकॉज वी हैव क्रिएटेड 4 बाइट नोड एंड देयर इज डेटा पार्ट एंड एड्रेस ऑफ नेक्स्ट नोड. ओके, नाउ वी हैव गिवन द रिटर्न टाइप ऑफ दैट फंक्शन, दैट्स व्हाई वी हैव टू रिटर्न दैट न्यू नोड हियर. ओके, सो अकॉर्डिंग टू दैट वी हैव क्रिएटेड न्यू नोड. फाइन, सो अभी नोड क्रिएशन हो गया, मीन्स वी हैव क्रिएटेड सिंगल linked list here. Okay, but we have to add multiple nodes here, that's why we have to perform the second function here. Okay, means how to connect node to each other, this point we have to cover. Okay, fine, so now we'll concentrate on this part so that we can easily understand. Fine, so here we can say that the accept function we have to perform here. Okay, so how the accept function will do, we have to concentrate. Okay, so concentrate here, that is the first box we have created now, that is data part. Okay, that first node humne access kiya hai, uska next null kiya hai. Okay, so initially hame kya karna hai, dusre function ko add karna hai element, matlab function mein add karna hai, मतलब जो नोड क्रिएट किया उसके भी लिंक नेक्स्ट नोड कौन से वो कनेक्ट करने हैं. दैट्स व्हाई वी हैव रिटन एक्सेप्ट फंक्शन. ओके, उसमें हमने क्या किया, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव इनिशियलाइज
one node, that is head. Head is very important in our linked list because it plays the main role in that thing. Okay, initially always remember that in linked list first node should be the head. Okay, so initially we have written here, that is node star head equal to none. Fine. After that, what we are going to do, after that we have to write C out how many nodes you want to enter. Okay, kitne nodes enter karne hai, go enter karenge. How many nodes you want to enter. Okay, so the node we have entered, so C in, if I am entering N. It's not compulsory part, you can add hundreds of elements at a runtime. Okay, so the for loop is required, you can write here. Okay, now just concentrate here, right? Okay, so अभी हमने ये box create node function से create किया है, but we have to call that function here. So initially हम क्या करेंगे, create node function को call करेंगे, that we have seen previously, and we are going to store always new node value in new node variable. Okay, node star. Okay, fine. So उसमें हमने create किया, means हमने first box से create करके रखा है. ओके, नाउ इनिशियली तो हमारा हेड नल है, बट ऑलवेज रिमेंबर दैट लिंक लिस्ट का फर्स्ट नोड हमेशा हेड होता है. तो यहाँ पे हम बोलेंगे इफ हेड इक्वल्स टू नल, देन हेड कौन बनेगा, हेड इक्वल्स टू न्यू नोड. ऑलवेज रिमेंबर दैट इन लिंक लिस्ट इट्स ऑलवेज फॉर असाइनिंग द वैल्यू, इट इज ऑलवेज परफॉर्म दिस RHS टू LHS, मतलब न्यू नोड का एड्रेस हम किस में स्टोर कर रहे हैं, हेड में, मतलब हमारा हेड भी कहाँ पॉइंट कर रहा है, फर्स्ट नोड को, दैट इज हेड इज आल्सो पॉइंटिंग हियर, न्यू नोड आल्सो पॉइंटिंग टू हियर. ओके फाइन, ये फर्स्ट काम हमारा कंप्लीट हो गया. एल्स पार्ट, इसका एल्स मतलब हेड नल नहीं होगा तो वी हैव टू परफॉर्म दिस लॉजिक हियर. ओके, सपोज आई एम गिविंग हियर द फॉर लूप इज कंप्लीट हियर, एंड ऑफ फॉर. सो फर्स्ट नोड हमने क्रिएट करके रखा है, फॉर लूप है मतलब वो फिर से यहाँ से एग्जीक्यूशन होगा, आई प्लस प्लस होगा, अगेन क्रिएशन ऑफ क्रिएट नोड, सेकंड नोड वी हैव टू क्रिएट. ओके, सेकंड नोड क्रिएट करना है मतलब यहाँ पे हमारा सेकंड बॉक्स बनेगा, अगेन क्रिएट नोड फंक्शन कॉल्स, अगेन दिस बॉक्स इज जनरेटेड, उसके अंदर फिर से वी हैव टू एलोकेट द मेमोरी यूजिंग न्यू ऑपरेटर आइदर malloc function. Okay, in C++ we are going to allocate memory using new operator. Okay, so यहाँ पे आएगा आपका next node. Okay, उसमें data डाला, उसका next null किया. Okay, so according to create node function this is finished. Now अभी देखो, अभी if head equal to null, no, head is pointing to new node. Fine, so it's not going to inside, it's directly goes to the else part. Okay, so else part में always remember that head never change the position. हेड हमेशा फर्स्ट नोड को पॉइंट करता है लिंक लिस्ट के. ओके, सो इस केस में हम कैसे करेंगे. ओके, सो वी हैव टू ट्रैवर्स दैट लिस्ट. ओके, सो अभी हमने क्या किया, वी आर टेकिंग वन वेरिएबल, दैट्स आई एम टेकिंग वेरिएबल नेम इज टेम्प. ओके, सो इनिशियली मैं क्या कर रही हूँ, टेम्प इक्वल्स टू हेड, मतलब टेम का हेड का एड्रेस किस में स्टोर किया, टेम्प में, मतलब टेम का पॉइंट कर रहा है यहाँ पे. ओके, टेम पॉइंटिंग हियर, हेड पॉइंटिंग हियर, एंड न्यू नोड ऑल्सो हियर. ओके, नाउ अभी मुझे क्या करना है, अभी ये न्यू नोड का जो नेक्स्ट है, ये कौन सा फील्ड है, नेक्स्ट, ये नेक्स्ट का पॉइंट कर रहा है, इसको सिर्फ ये एरो का कोड लिखना है. अगेन आई एम डिवाइसिंग दिस 10 का नेक्स्ट कौन है 20, तो ये एरो का कोड हमें लिखना है. तो ये एरो का कोड क्या आएगा. ओके, इसका मतलब है, इसका नाम टेम्प है. ऑलवेज रिमेम्बर दैट नया नोड हमेशा न्यू नोड नाम के वेरिएबल में आता है. तो यहाँ पे इसका भी नाम न्यू नोड है, ये भी न्यू नोड है, तो बोथ आर नॉट पॉसिबल, इसलिए हमने टेम्प नाम का वेरिएबल लिया. अभी हम सिंपली ये लाइन का लॉजिक लिखेंगे, सो टेम्प ऑफ नेक्स्ट, दिस ऑपरेटर वी आर यूजिंग इक्वल टू न्यू नोड हियर. एग्री एवरीवन? सो ये टेम्प का नेक्स्ट कौन बन गया, न्यू नोड. फाइन एवरीवन? ओके, सो अकॉर्डिंग टू दैट वी हैव कनेक्टेड सेकंड नोड ऑल्सो, बट आई वॉन्ट टू एड थर्ड. अभी मैंने थर्ड नोड मुझे एड करना है, सो जस्ट कॉन्सेंट्रेट, एंड ऑफ फॉर फिर से ऊपर जाएगा, अगेन क्रिएट नोड फंक्शन कॉल्स, अगेन थर्ड बॉक्स इज क्रिएटेड, अगेन वी हैव टू एंटर द डेटा इनटू दैट, आई एम एंटरिंग द वैल्यू इज 30, अगेन द नेक्स्ट नोड. ओके, अकॉर्डिंग टू क्रिएट नोड फंक्शन थर्ड नोड इज क्रिएटेड. ओके, अगेन वी हैव टू चेक द लॉजिक, इफ हेड इक्वल टू नल, नो नॉट एट ऑल, इट इज इन फर्स्ट नोड, दैट्स व्हाई वी गोज ऑन एल्स पार्ट.
ओके अगेन एल्स पार्ट टेम्प विल बी स्टार्ट फ्रॉम हेड, तो टेम्प का अपॉइंट करेगा अगेन हेड को यहाँ पे. ओके अभी हमें क्या करना है, ये टेम्प है बट मुझे क्या करना है, इसको टेम्प बनाना है 20 को, क्योंकि 20 का नेक्स्ट मुझे 30 को देना है. सो व्हाट आई हैव टू डू, आई हैव टू डू द ट्रैवर्सल्स. ओके सो उसको क्या बोला जाता है, लिंक लिस्ट ट्रैवर्सल्स. ओके सो हाउ लिंक लिस्ट ट्रैवर्सल्स वी हैव टू डू हियर. ओके सो उसका स्टेटमेंट है टेम्प इक्वल्स टू टेम्प ऑफ नेक्स्ट. व्हाट इज द स्टेटमेंट इज टेम्प इक्वल टू टेम्प ऑफ नेक्स्ट, मतलब टेम्प का जो नेक्स्ट है वो टेम्प बन जाएगा. दिस इज प्रगति का लाइन, मींस वी कैन से दैट द नेक्स्ट ऑलवेज गोइंग टू द नेक्स्ट, सो टेम्प का जो नेक्स्ट है वो टेम्प बन जाएगा. इसका मतलब है ये टेम्प है, टेम्प का नेक्स्ट कौन है 20, तो 20 क्या बन जाएगा मेरा टेम्प. अभी बहुत सिंपल हो गया, टेम्प इक्वल टू टेम्प ऑफ नेक्स्ट. यस सो नीचे जाके ये अभी टेम्प है 20, मेरा क्या है अभी टेम्प है, न्यू टेम्प विल बी वॉट 20, अभी मेरा टेम्प कौन है 20 है, तो 20 टेम्प बन गया, तो 20 का नेक्स्ट कौन बनेगा, न्यू नोड, बिकॉज वी नो दैट ऑलवेज न्यू वैल्यू कम्स इनटू द न्यू नोड वेरिएबल, इसीलिए ये 20 का नेक्स्ट टेम्प न्यू नोड बन जाएगा. बट देर इज वन इम्पॉर्टेंट पार्ट, वेन इट विल गोज नेक्स्ट, मतलब हम स्टेटमेंट लिख रहे हैं टेम्प इक्वल टू टेम्प ऑफ नेक्स्ट, मतलब नेक्स्ट को टेम्प बना रहे हैं, बट वो आगे कब जाएगा, जब उसका नेक्स्ट नल नहीं होगा. वी हैव टू टर्मिनेट द कोड समवेयर, नहीं तो कंटिन्यूअसली लूपिंग में चला जाएगा. इसलिए हम लोग यहाँ पे कंडीशन लिख रहे हैं व्हाइल टेम्प ऑफ नेक्स्ट इज नॉट इक्वल टू नल, तब तू क्या कर, व्हाइल टेम्प ऑफ नेक्स्ट इज नॉट इक्वल टू नल, ये व्हाइल के अंदर आएगा ये ट्रैवर्सल स्टेटमेंट, व्हाइल टेम्प ऑफ नेक्स्ट इज नॉट इक्वल टू नल, जस्ट चेक हियर, व्हाइल टेम्प ऑफ नेक्स्ट इज नॉट इक्वल टू नल, देयर टेम्प इक्वल टू टेम्प ऑफ नेक्स्ट, तो ही टेम्प का नेक्स्ट टेम्प आगे जाएगा, अदरवाइज नल मिला तो वो स्टॉप हो जाएगा. दैट्स व्हाई यहाँ पे हमने देखा टेम्प आगे चला गया और 20 को चला गया, मतलब नया टेम्प बना 20, दैट्स व्हाई टेम्प इक्वल टू टेम्प ऑफ नेक्स्ट. फाइनली वो टेम्प बन गया, तो बहुत सिंपल हो जाता है, टेम्प ऑफ नेक्स्ट, टेम्प का जो नेक्स्ट है वो न्यू नोड बन जाता है. ओके सो लाइकवाइज यू कैन ऐड नंबर ऑफ नोड्स हियर. ओके सपोज आई हैव टू ऐड 40 नोड हियर. ओके अगेन फॉर लूप एग्जीक्यूटेड, अगेन आई प्लस प्लस, हाउ मेनी नोड, सपोज आई एम सेइंग द 4 नोड, जब तक कंडीशन चलेगी तब तक वो चलेगा, देन अगेन क्रिएट नोड फंक्शन कॉल्स, अगेन दिस 40 वैल्यू कॉल्स. ओके 40 क्रिएट द न्यू नोड, अगेन इसका नाम आएगा न्यू नोड. ओके अगेन उसमें डेटा डालेंगे, उसका नेक्स्ट नल करेंगे. ओके अगेन स्टोरी स्टार्ट्स फ्रॉम हेड, नल है नहीं है, इट इज फ्रॉम फर्स्ट नोड, तो अगेन वो एल्स में जाएगा, एल्स में जाके क्या होगा, अगेन टेम स्टार्ट्स फ्रॉम हेड, तो टेम कहाँ से स्टार्ट होगा, यहाँ से. ओके सो जस्ट चेक हियर, अगेन टेम इक्वल टू हेड, अभी चेक करो टेम कौन है, मेरा नया टेम है, हु इज अ न्यू टेम, माई न्यू टेम इज 10. ओके ये मेरा नया टेम है, उसकी वैल्यू 10 है. ओके सो अभी बोलो टेम का नेक्स्ट नल है क्या, नो, सो इट शुड बी गो नेक्स्ट टेम ऑफ टेम इक्वल टू टेम ऑफ नेक्स्ट, मतलब टेम का नेक्स्ट टेम बन जाएगा, तो न्यू टेम विल बी 20, तो नया टेम कौन बना मेरा 20, तो ये सेकेंड नोड मेरा टेम बन गया. अगेन इट्स व्हाइल लूप, सो व्हाइल लूप कंडीशन फॉल्स नहीं होगी तब तक हमें एग्जीक्यूट करना है, सो टेम 20 बना, अगेन वी हैव टू चेक इन व्हाइल लूप, 20 का नेक्स्ट नल है, चेक करो इट्स नॉट नल, इट्स गोज इन नेक्स्ट, अगेन गो इन साइड टेम्प इक्वल टू टेम्प ऑफ नेक्स्ट, मतलब टेम का नेक्स्ट टेम बनेगा, मतलब टेम बना 30, जस्ट चेक हियर. ओके व्हाइल लूप फिर से ऊपर एग्जीक्यूट होगा. ओके नाउ चेक, नाउ आवर न्यू टेम्प इज 30, 30 का नेक्स्ट नल है, यस इट्स नल, सो अगेन इट विल चेक वेन इट गोज इन साइड वेन टेम्प ऑफ नेक्स्ट इज नॉट नल, बट यहाँ पे टेम्प का नेक्स्ट नल मिल गया, वो बाहर आएगा और सिंपली टेम्प ऑफ नेक्स्ट को न्यू नोड अटैच कर देगा. सो लाइकवाइज वी हैव जनरेटेड होल द लिस्ट, जितने टोटल नंबर ऑफ नोड्स रहेंगे, सपोज अपने 100 डालेंगे तो 100 नोड्स वो रन टाइम ऐड करेगा. सो लाइकवाइज वी हैव क्रिएटेड लिंक लिस्ट सिंपली 10, देन 20, देन 30, देन 40, वी हैव क्रिएटेड लिंक लिस्ट यूजिंग दिस फंक्शन, दिस इज अवर हेड. ओके सो अकॉर्डिंग टू दैट वी हैव क्रिएटेड whole linked list. Okay, so I hope everyone cleared now. Okay, fine. So according to that, we have created linked list here. Okay, thank you, students.